हेलो गाइस, राधे राधे। स्वागत है आपका हमारे ब्लॉग डे 134 ऑफ 1 ईयर। देर रात तक चाहत अपने पापा के साथ मस्ती करती रही। फिर सुबह उठी और सबको राधे राधे किया। उसके बाद इसको रेडी कर दिया और बाबू को भी रेडी कर दिया। दोनों मस्ती करते रहे। वो दूध पी रहा था और ये अपने तीतर के साथ लगी हुई थी खेलने। फिर हम स्टेशन गए क्योंकि आज इसने अपनी नानी जी और से मिलना था। और स्टेशन पे अभी ट्रेन आई नहीं थी और इसकी मस्ती चल रही थी अपने पापा के साथ। फिर इसकी नानी जी और आ गए और अपनी नानी जी और के साथ मस्ती करने लगी। गर्मी बहुत ज़्यादा थी तो ये रोने लग गई। फिर हम इसको वापस ला रहे थे पर ये नानी जी को छोड़ ही नहीं रही थी। फिर हम इसको लेकर घर आ गए और अब ये मैडम जी जिद कर रही हैं कि मुझे तो आइसक्रीम खानी है। तो अभी मैंने कहा आइसक्रीम कौन लाएगा, तो ये कह रही है मेरे पापा लाएंगे। तो ये था गाइस हमारा आज का व्लॉग। आई होप आपको पसंद आया होगा। पसंद आए तो लाइक करें, चैनल पे नए हैं तो सब्सक्राइब करें। मिलते हैं नेक्स्ट व्लॉग में। थैंक यू, बाय बाय।